हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दिस इज सिद्धार्थ एंड यू आर वाचिंग कॉलेज कंपेनियन। दोस्तों, इंडिया में अपॉर्चुनिटीज की कमी नहीं है, बट द प्रॉब्लम इज इन अपॉर्चुनिटीज के बारे में हमें पता नहीं चल पाता टाइम टू टाइम, एंड वी टेंड टू मिस आउट ऑन देम। बट होपफुली ऐसा अब कम होगा। थैंक्स टू दिस चैनल आई विल बी पोस्टिंग अ लॉट अबाउट दीज अपॉर्चुनिटीज स्पेसिफिकली। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी ही अपॉर्चुनिटी के बारे में, सो कॉन्सेंट्रेट एंड फोकस बिकॉज दिस कुड बी रियली बेनिफिशियल फॉर योर करियर। Today we are going to talk about IIPS, which is International Institute of Population Sciences. Dosto, ye college Mumbai mein established hai, 1965 ke around shuru hua tha, so 50 saal to lagbhag isko ho chuke hain. It comes under the government, so you know that means kam fees hogi and you can expect more from this place. So haan, yahan par hum dekhenge ki IIPS mein 6 courses diye jaate hain postgraduate level pe. So, 3 are master degree courses, 3 are PhD and doctoral programs. हम आज बात करने जा रहे हैं master's degree programs के बारे में। So, यहाँ पर हमारे पास 3 courses हैं। One is MSc, MPD and MPS. MSc is just Master of Sciences in Population Studies. MPD is Biostats and Demography. And MPS is Master in Population Sciences as well. So, यहाँ पर 3 तरह के courses हैं। अगर हम यहाँ पे ड्यूरेशन की बात करें, सो एमएससी इज अ 2 ईयर प्रोग्राम, दिस इज आल्सो अ 2 ईयर प्रोग्राम, एंड एमपीएस इज अ 1 ईयर प्रोग्राम। नेक्स्ट, इफ वी टॉक अबाउट द एलिजिबिलिटी, सो फॉर एमएससी यू नीड टू हैव बैचलर्स डिग्री, कोई सी बैचलर डिग्री हो चलेगा, बी एड मैथ, फिजिक्स, एनीथिंग, विच एवर डिग्री यू वॉन्ट टू परस्यू इन योर बीएससी एंड यू डिड, दैट्स ओके, यू नो। एंड एमबीडी, इन एमबीडी यू नीड सम सॉर्ट ऑफ स्टैट or math background, so you need a bachelor's degree, and in your bachelor's degree you should have at least 2 papers with math or statistics components. And in MPS, this is a different ballgame, you need a master's degree to pursue MPS. So of course already a master's degree honi chahiye, and wo master's degree bhi there is a list of 10 subjects, so un 10 subjects mein se kisi ek subject mein honi chahiye. And if you have a master's degree kisi aur subject mein, then you need 2 years of work experience, so that's an added criteria. Age limit bhi hai yahan par, so you need to be at least, so there is an upper age limit, so upper age limit of 25, so up 25 se kam age ki honi chahiye to pursue these two, and 28 for MPS, so isse kam aapki age honi chahiye, that's the age limit. And if you talk about selection criteria now, यहाँ पर एम एस सी और एम बी डी में यू जस्ट नीड टू गिव अ ऑब्जेक्टिव पेपर एंट्रेंस टेस्ट, एंड इन केस ऑफ एम पी एस ऑब्जेक्टिव पेपर टेस्ट के बाद भी देर इज एन इंटरव्यू, सो एक लेवल और है एम पी एस में, दैट इज द सिलेक्शन क्राइटेरिया। वन मोर थिंग दैट आई रियली लाइक अबाउट दिस कॉलेज इज द फेलोशिप पार्ट, सो नो मैटर वॉट यू आर परस्यूइंग, आप इन तीनों में से कोई सा भी कोर्स परस्यू कर रहे हो, आपको 5,000 rupees पर मंथ की फेलोशिप एड दी जाएगी, and that's a good handy amount, 5,000 per month when you are studying is a handy amount to have. If you talk about fees, around 20,000 to 25,000 per year fees aati hai in teenon ki, and yes, hostel facilities also there, quite reasonable amount, 500 rupees per month, 4 to 500 rupees per month is what they are asking for hostel facilities. And next, if we talk about एग्जाम पैटर्न की अगर हम बात करें, तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि ऑब्जेक्टिव पेपर हो रहा है यहाँ पर तीनों में, एंड जो ऑब्जेक्टिव पेपर है उसमें जो टॉपिक्स मैंने लिस्ट किए हैं, इट्स अ वेरी जनरल एप्टीट्यूड दैट वी आर लुकिंग फॉर, दे हैव सेड बेसिक जनरल नॉलेज, बेसिक मैथमेटिक्स, इंग्लिश ग्रामर, सम आइडिया ऑफ पॉपुलेशन साइंसेस, सो यू नो दैट्स अ वेरी एप्टीट्यूड लेवल ऑफ एंट्रेंस एग्जाम दैट दे आर टेकिंग, सो इवन इफ यू थिंक दैट यू आर नॉट prepared to get a master's, you can still give an exam because that's a very open-ended MCQ paper that you'll be getting. So, agar aap regular newspaper pad rahe hain, you should be comfortable with most of the questions. And inhone sample papers bhi share kiye hain. I'll add them in the description. So, aap us sample papers ko check out kar sakte hain. That will give you a more idea about the entrance exam. Next is timeline. So, the paper is on 10th of April. And the last date of registration, that's the most important date, right? It's 18th of March. So, you know, as soon as you see this video,
If thankfully you see this before 18th of March, do register as soon as possible. 18th of March is the last date of registering for this entrance test. And I think result ये लोग around 5 May इन्होंने डेट लिख रखी है, सो इन अ मंथ ओनली आपको पता पड़ जाएगा इफ यू आर गेटिंग टू द कॉलेज. एंड देन द कॉलेज स्टार्ट्स इन जुलाई. सो ये एक टाइमलाइन होगी इसकी. अगर हम इसकी स्कोप की बात करें, एलुमनाई की बात करें, तो यू कैन सी इन्होंने स्टेटस शेयर किया है कुछ बैचेस का, अपने पास आउट स्टूडेंट्स का, वेयर दे आर राइट नाउ. एंड मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स यू कैन सी आर गेटिंग इनटू द एकेडमिक फील्ड्स. फ्यू ऑफ देम आर परसिंग पीएचडी एट आईआईपीएस, सम आर परसिंग पीएचडी एट अदर कॉलेजेस लाइक जेएनयू, वन ऑफ देम हैज बीन टू वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी एज वेल. सो काफी एकेडमिक डाइवर्सिटी है. अगर आपको एकेडमिक या रिसर्च फील्ड में जाना है, दिस इज गोइंग टू बी वेरी बेनिफिशियल. दिस कॉलेज लुक्स रियली बेनिफिशियल फॉर दोज पर्पजेस. सो आई रियली होप दैट यू अप्लाई फॉर दिस कॉलेज, गेट थ्रू इट, एंड यू नो कम हियर टू टेल अस हाउ डिड इट गो. एंड मे बी आप अपना रिव्यू यहाँ पर शेयर कर सकते हैं, एग्जाम कैसा गया, इंटरव्यू कैसा गया. एंड विल पुट इट हियर फॉर द अपकमिंग बैच, योर प्रोबेबल जूनियर्स. सो थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग, विश यू द बेस्ट, एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.